بسم الله الرحمن الرحيم باب في التقوى قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى فاتقوا الله ما استطعتم وقال تعالى إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى إنما أكرمكم عند الله أتقاكم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إن الدنيا حلوة قذرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء وعن أبي ذر ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله ألا وهي القلب عن الحسن بن علي رضي الله عنه قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك أو كما قال عليه الصلاة والسلام یہ تقوی کا بیان ہے اور تقوی کا لفظ عام طور پر بولا جاتا ہے اور سمجھا بھی جاتا ہے اور ہر ایک یہ سمجھتا ہے کہ تقوی کو سمجھتا ہے حالانکہ تقوی کا لفظ اپنے اندر ایک سمندر لیے ہوئے ہے اور اس کو کما کہو سمجھ لینا آدمی کو متقی بناتا ہے اگر اس راہ پر چلے اور متقی بن کر آدمی اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ہوتا ہے سب سے معزز ہوتا ہے عزت والا ہوتا ہے اور جب اللہ کے نزدیک وہ عزت والا ہوتا ہے تو اس کی عزت لوگوں کے دلوں میں آ جاتی ہے اور اس کی محبوبیت لوگوں کے دلوں میں رکھ دی جاتی ہے کیونکہ اللہ کے نزدیک وہ عزت والا ہوتا ہے لیکن اس کا تعلق حقیقت قلب سے ہے اسی لیے ایک مرتبہ آپ نے باقاعدہ سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا تھا التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا تقوا جو ہے دل کا فعل ہے اور دل ہی اصل ہے کیونکہ اگر دل بن جائے تو سارا جسم بن جاتا ہے اور ایک جسم بن جائے تو کئی جسم بن جاتے ہیں اور جب کئی جسم بن جائیں تو محلہ بن جاتا ہے گھر بن جاتا ہے محلہ بن جاتا ہے اور محلہ بن جائے تو شہر سنور جاتا ہے یعنی یوں کہہ لیں کہ محلے بن جائیں تو شہر سنور جاتا ہے
और शहर संवर जाए मुल्क संभल जाता है और इस तरह पूरे दुनिया में बहार आ जाती है। लेकिन चलता मामला दिल से है, पहले दिल बने फिर दल। इंसान का दिल अगर ठीक हो जाए, दिमाग ठीक हो जाए, तो आज़ा और जिस्म के सारे आज़ा खुद बहुत ठीक हो जाते हैं। और तकवे का ताल्लुक सरासर कल्ब से है, इसलिए किसी को मुत्तकी, अपने को मुत्तकी चंद आमाल के वजह से समझना ये भी गलत फहमी है, और किसी के आमाल देखकर उसको मुत्तकी का दर्जा दे देना ये भी किसी दर्जे में सही नहीं है। इसलिए कौन मुत्तकी है कौन नहीं है ये तो अल्लाह ही समझ सकता है। इस वजह से किसी के लिए भी जायज नहीं है किसी को हकीर जाने और किसी को हकीर करे, दोनों बातें। हकीर किसी को समझे, मामूली दर्जे का आदमी समझे, और उसको जलील करे, हकीर करे, उसकी तहकीर करे, ये दोनों बातें सही नहीं हैं। हो सकता है वो ज़्यादा बड़ा मुत्तकी हो आपके मुकाबले में, या आप उसके मुकाबले में ज़्यादा बड़े मुत्तकी हो, परहेजगार हो, तो इस वजह से किसी को जायज़ ही नहीं है किसी को हकीर समझे। इसलिए अल्लाह वाले जो होते हैं वो मामूली से मामूली इंसान को भी हकीर नहीं समझते, और उनके साथ मामला वो बहुत अच्छा करते हैं। हमारे हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह को हमने पूरी ज़िंदगी देखा कि कभी किसी इंसान के आगे उन्होंने पैर नहीं फैलाए, यहाँ तक कि उनका खादिम, उनके घर के अफराद भी जब उनके सामने बैठते थे तो पैर नहीं फैलाते थे। इस वजह से वो जानते थे कि ये इंसान है और अल्लाह के नज़दीक साहिब मकाम है, तो मेरी क्या मजाल मैं उसके आगे पैर फैलाऊँ। और अल्लाह वाले जो होते हैं उनके सामने उनके गुनाह इस तरह रहते हैं, या उनकी कमजोरियां, या जिसको वो कमजोरियां समझ रहे हैं कि वो दूसरों के देखने के रवादारी नहीं होते, तो दूसरों को हकीर समझेंगे कैसे। जब नज़र डालते हैं तो उनकी नज़र तबीबाना होती है, मुशफ़िकाना होती है, मुसलिहाना होती है, किसी की इस्लाह की खातिर वो किसी के ऐप को देखकर बताते हैं कि इसको ठीक करो, तो उसमें उनकी नज़र मुसलिहाना मुशफ़िकाना होती है, तबीबाना होती है। जिस तरह डॉक्टर बक़दर ज़रूरत मरज़ को देखकर इलाज तजवीज़ करता है, तो डॉक्टर ये कभी ख्याल नहीं करता कि मरीज़ उससे कमतर है, ये तो समझता है कि इसके अंदर बीमारी है और मैं उसका इलाज कर रहा हूँ, लेकिन ये नहीं समझता कि ये मुझसे दर्जे में कम है। हो सकता है बहुत बड़ा पैसे वाला हो सकता है दीन में बहुत बढ़ा हुआ हो सकता है ओहदे में बहुत ऊँचा हो। रोज़ ये होता रहता है कि बड़े पैसे वाले, ओहदे वाले, दीन वाले डॉक्टर के पास आते हैं बीमार होकर, और डॉक्टर उनका इलाज करता है, तो डॉक्टर ये नहीं समझता कि यह उससे कमतर है, बल्कि जानता है पैसे में आगे है, दीन में आगे है, ओहदे में आगे है, लिहाज भी रखता है, डॉक्टर अदब करता है, ऑपरेशन में अदब करता है, इलाज में अदब करता है। तो ऐसे ही अगर वो इस्लाह करता भी है तो इस नज़र से इस्लाह करता है कि अल्लाह ने मुझे इस्लाह करने का तरीक़ा दिया है, इस वजह से मैं इस्लाह कर रहा हूँ, ये नहीं कि मैं बहुत बड़ा हूँ और ये हकीर और फ़कीर है इसलिए मैं इसकी इस्लाह कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। और जो ऐसा मुसलह ना हो वो मुसलह नहीं है, वो डॉक्टर नहीं है, मुसलह नहीं है डाकू है, जिस तरह डॉक्टर वो डॉक्टर नहीं है डाकू है। अगर कोई अपने मरीज को हकीर समझने लगे और उसके साथ बुरा मामला करने लगे तो डॉक्टर क्या है? डॉक्टर कहते ही शफ़क़त करने वाला, इलाज जानने वाला, मरस को पहचानने वाला, शफ़क़त से दवा देने वाला, उसके दिल को इत्मीनान बख्शने वाला, देने वाला, मुतमईन करने वाला, अगर ये सिफात उसके अंदर है तो वो डॉक्टर है, वो डॉक्टर नहीं है। ऐसे ही यहाँ पर भी मामला है। तो तक्वा ताल्लुक़ है तक्वे का दिल से, इसीलिए असलन तक्वा नाम है नेकी का, और नेकी नाम है ऐसे काम का जिस पर दिल मुतमईन हो, जिस पर दिल मुतमईन हो, और जिसको
करने से अंदर इत्मीनान होता हो। गुनाह की सिफत ही यह है कि दिल में खटके और लोगों के देखने से वो अटके, वो है गुनाह। यानी दिल में खटक हो कि ये है कुछ गड़बड़ और लोगों के देखने से घबराए, क्योंकि अच्छा और नेक काम जब आदमी करता है तो चाहता है लोग देखें और बुरा काम करता है तो चाहता है ना देखें, दोनों के पता मालूम हो गया। जिसका दिल चाहे कि देखें तो अच्छा काम है। अब ये अलग बात है कि हम दिखाकर उसको बुरा बना रहे हैं, वो अलग मसला है। लेकिन जिसको दिखाने का जी चाहे वो अच्छा, और जिसको छुपाने का जी चाहे वो बुरा। यानी अंदर खटके और दिखाने पर आदमी खुद अटके कि न देखे कोई, तो ये गुनाह की बात है। तो इस वजह से तकवा नाम इसी का है कि आदमी इत्मीनान के साथ काम करता चला जाए। और असलन तकवा लफ्ज अरबी का है, और अरबी में तकवा कहते हैं बचने को, बचने को, अपने बचाव की एहतियात की तदाबीर का नाम है तकवा। इसी को अरबी में तकवा कहते हैं, बचाना, बचना, एहतियात करना और उसकी तदाबीर करना, ये सारी शक्लें तकवे में आती हैं। तो अब इसके सैकड़ों दर्जात हैं, और अल्लाह ताला ने इसके अंदर ऐसी गैर मामूली सलाहियत रखी है तकवे के अंदर कि आदमी उससे तरक्की करता चला जाए। गोया कि तरक्की का जीना है और बुलंदियों की लिफ्ट है। कोई अगर तरक्की करना चाहे तो तकवे के जीने पर चढ़ना शुरू करे, तो आदमी बुलंदियों की पता नहीं कितनी सीढ़ियों को तय करता चला जाएगा, और ये सीढ़ियाँ इतनी ज़्यादा हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। और अगर रिफातों और बुलंदियों की लिफ्ट में जाना चाहे वो भी तकवा है, बटन दबाना पड़ेगा। तकवे का बटन दबाइए और लिफ्ट तय करते चले जाइए। पहला बटन तकवे का ये है कि शिर्क से बचाइए अपने आप को, ये तकवे का पहला दर्जा है। जो है पहली मंजिल, बुनियादी मंजिल जिस पर सारी मंजिलें कायम हैं, वो तकवे का पहला दर्जा है। कि अगर आपकी लिफ्ट ही ठीक नहीं है और आपने अभी बुनियाद ही नहीं बनाई है तो आगे की मंजिलें क्या तय करेंगे। इसलिए सबसे पहला दर्जा ये है कि आदमी शिर्क से अपने आप को बचाने वाला बन जाए, ये तकवे का पहला दर्जा है। और फिर अल्लाह ताला ने तकवे के अंदर एक सलाहियत ये रखी है, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, यानी जो अल्लाह से डरेगा उसका तर्जमा यूँ कर लीजिए कि बुराइयों से बचने की कोशिश करेगा। यह है डर अल्लाह से। बुराइयों से बचने की कोशिश क्यों करता है? किसी को डर ही तो होता है, जभी तो बचने की कोशिश करता है, या नुकसान का अंदेशा होता है, और अल्लाह का डर जो है यही रोकता है। तो जो बुराइयों से बचने की कोशिश करेगा तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उसके लिए अल्लाह रास्ता निकाल दे, यानी जो बचना चाहेगा उसके लिए रास्ता निकल आए। अब जैसे हमारा ये मुल्क हिंदुस्तान है जो शिर्क का सबसे बड़ा मरकज दुनिया में है और गहवारा है कुफर का, यहाँ आंधियाँ चल रही हैं शिर्क की और वसनीयत की और ज़ैब व ज़लाल की आंधियाँ चल रही हैं, ऐसे में अगर कोई बचना चाहे उससे तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ता निकाल दे। क्योंकि आपने देखा होगा यहाँ बड़े बड़े अहदे वाले भी मूर्ति पर चढ़ा देते हैं फूल जाकर, दंडवत कर लेते हैं उसके आगे। वो जो अपने को नाम मुसलमान बताते हैं तो जाहिर है कि उन्होंने बचना ही नहीं चाहा। कहते हैं भाई जिस पार्टी के साथ हैं, जिस गिरोह के साथ हैं, जिस जमात के साथ हैं, उनके साथ रहने की वजह से करना पड़ता है, ये करना नहीं पड़ता। अगर आप छोड़ना चाहते और बचना चाहते तो अल्लाह रास्ता निकाल देता। ये जान लो मखरज, यही है मखरज का मतलब कि अगर तुम अल्लाह से डरोगे तो अल्लाह तुम्हारे लिए रास्ता निकाल देगा। तो पहला दर्जा तो यही है कि अगर शिर्क से बचना चाहेंगे तो अल्लाह शिर्क से बचने का रास्ता निकाल देगा। नंबर दो पर यह है, अगर गुनाहों से बचना चाहेंगे तो अल्लाह ताला गुनाहों से बचने का रास्ता निकाल देगा। यानी आदमी चाहे तो अंदर से, यानी कल्ब इतना अच्छा हो जाए कि अल्लाह से डरने वाला बन जाए,
और गुनाहों के नुकसान जो हैं उनका एहसास इतना बढ़ जाए कि उसका असर पड़ेगा और नुकसान हो जाएगा, तो उससे बचे। तो जब बचने की कोशिश करेगा, इरादा, पहले तो इरादा करेगा, नियत करेगा, फिर कोशिश किसी दर्जे में करेगा, तो अल्लाह ताला उसका रास्ता निकाल देगा। ऐसे ही शुभहात से बचने की कोशिश करेगा, शुभे की चीज़ों से बचने की कोशिश करेगा, तो अल्लाह ताला उसका भी रास्ता निकाल देगा। इसी तरह अगर हलाल और हराम कमाई से बचना चाहेगा और हराम आमदनी से बचना चाहेगा, तो अल्लाह ताला उसके लिए हलाल कमाई के रास्ते खोल लेगा। लेकिन कोई बचना ही ना चाहे, नियत ही ना करे, तो कहाँ से बच जाएगा। ये है तकवे के स्टेजेस। और फिर गैरुल्लाह से बचना चाहे, आखिरी दर्जा ये है कि गैरुल्लाह से बचना चाहे, यानी गैर का ख्याल ना आए, बस ख्याल बस एक ही करे, खुदा का, बस अल्लाह का ख्याल रहे और उसी में आदमी मस्त रहे, ये ख्याल उसका कायम हो जाए, गैरुल्लाह से बचने वाला बन जाए, कोशिश करने वाला, तो अल्लाह ताला उसका भी रास्ता निकाल ले और बचना उसके लिए आसान हो जाए। गरज के तकवे की लिफ्ट से इतना बुलंद हो जाएगा, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, यानी तुमने सबसे मुकर्रम, सबसे मुअज्जज, सबसे आला, सबसे अरफा वो है जो सबसे बड़ा मुत्तकी है, यानी सबसे ज़्यादा बचने वाला है, शिर्क से बचने वाला है, कुफ्र से बचने वाला है, बिदात और खुराफात से बचने वाला है, कबायर से बचने वाला है, सवायर से बचने वाला है, यहाँ तक के मुबाहात और शुभहात से बचने वाला है, मुबाहात से बचने वाला है, मकरूहात से बचने वाला है, जिस दर्जे में बचता चला जाए और अच्छे कामों के करने वाला है, तो तरक्की करता चला जाएगा, लेकिन एक एक दर्जा लेता चला जाए। इसलिए कि पहला दर्जा पहले वो शिर्क वाला है, वो सबसे पहले है, शिर्क और कुफ्र से तौबा करके उससे बचने वाला बन जाए और अपने इस जगह जहाँ बैठे हुए हैं, जहाँ शिर्क बरस रहा है, शिर्क उबल रहा है, शिर्क की हवाएं चल रही हैं, शिर्क की फिजाएं कायम हैं, शिर्क की बदबू फैली हुई है, नाक ख़राब हो गई है, यहाँ तक कि सूंघने की सलाहियत मुर्दा हो गई है, बदबू बहुत ज़्यादा है, सुंघाई नहीं दे रहा है, ऐसे में बचने वाला बन जाए तो बच सकता है, यानी अल्लाह ताला उसको बचाएगा। तो नंबर एक पर तो शिर्क से बचना, बगैर इसके तो न लिफ्ट ठीक और न लिफ्ट चलने वाली, न बटन ठीक न बटन दबने वाला, बगैर उसमें कुछ नहीं होना है। इसलिए सलूक में भी ये बाकायदा लिखा हुआ है, तसव्वुफ में और सलूक में अगर आदमी आगे बढ़ना चाहता है तो सबसे पहले अपने अकायद को दुरुस्त करना होगा और अकीदे तौहीद को मजबूती से थामना होगा और अकीदे तौहीद के रास्ते पर अपने को गामजन करना होगा, तब आगे का रास्ता तय होगा। और यहीं अगर खुदा ना खासा कमज़ोरी है तो आगे का खुदा ही हाफिज़ है, क्या अंजाम होगा। जब बुनियादी गलत है, ज़ाहिर है, जब खिश्त खिश्त अम्बल चू नहर मेमार कज का सुरैया मीर अमर दीवार कज, और जब बुनियाद ही टेढ़ी है तो पूरी दीवार टेढ़ी होकर रहेगी। इसीलिए आजकल तसव्वुफ जो है और खुराफात का और शिरकियात का और कुफरियात का मरकज़ बन गया। तसव्वुफ के नाम पर आप देख लीजिए, आज शिर्क पनप रहा है और कुफ्र तरक्की कर रहा है। मज़ारों में क्या हो रहा है आप देखिए जाकर, सिवाय शिर्क के और सिवाय कुफरियात के वहाँ कुछ मिलने वाला ही नहीं है। तो जाहिर है कि वहाँ क्या फ़ायदा होगा ऐसी जगह पर जाकर, तो वहाँ तो बिल्कुल हालत ख़राब है। और हज़रत एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं हिंदुस्तान में, हज़रत मोहिद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर तशरीफ़ ले गए और वहाँ जाकर वहाँ सज्जादा नशीन के ठहरे, उनसे कहने लगे कि हज़रत आप यहाँ के दिनों से हैं और यहाँ देखिए क्या हो रहा है, इस कदर शिर्क हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि हज़रत यहाँ तो तौहीद ही तौहीद है, शिर्क है ही। तो बड़ी हैरत हुई उनको, कह लगे आप अजीब बात करते हैं, यहाँ देखिए कब्र को सजदा हो रहा है, कब्र पे क्या क्या हो रहा है, सजदा ही नहीं, ऐसी खुराफा के आदमी देख कर परेशान हो जाए कि हो क्या रहा है, सब हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि यहाँ तौहीद ही तौहीद है। तो उन्होंने जब हंस कर कहा, उन्होंने कहा यहाँ हजरत मोहिद्दीन चिश्ती के अलावा
कोई है ही नहीं, अल्लाह मियाँ का जिक्र ही नहीं हो रहा, ये तौहीद है। वहाँ आप चले जाइए तो खबरों पे क्या हो रहा है, गैरुल्लाह के दुआएं दी जा रही है, गैरुल्लाह के नाम लिया जा रहा है, उन्हीं से दुआएं की जा रही हैं, उन्हीं से मन्नतें मांगी जा रही हैं, उन्हीं की मन्नतें मांगी जा रही, सब कुछ उन्हीं पर हो रहा, तो जाहिर ही तो खुला हुआ शिर्क है। ऐसा करने वाला पक्का मुशरिक, यानी जिसको खुदा का ख्याल ना आए और अल्लाह से मांगने का उसको कभी ख्याल ना आए, और समझे कि बस सब ख्वाजा साहब कर देते हैं, फला साहब कर देते हैं, उसके शिर्क होने में तो कोई कलाम ही नहीं है। और ऐसा आदमी तसव्वुफ़ क्या में क्या तरक्की करेगा, तसव्वुफ़ की हवा भी नहीं लगी और उसको नून नस्बत का नून भी हासिल नहीं। यहाँ तो शिर्क से जब तक आदमी बजेगा नहीं, और तकवे का पहला दर्जा है, ये तो पहला ही दर्जा है, अगर पहला दर्जा हासिल ना हुआ तो दूसरा कैसे, और उसके बाद फिर दर्जा आता है कबाइर से बचने का, यानी कबाइर से बचने का इस तौर पर कि अगर कबीरा हो जाए तो तौबा करके बचने का, यानी बचने का मतलब ये होता है कि अगर खुदा ना खास्ता खता हो जाए, गलती हो जाए, फौरन तौबा करो, अगर तौबा नहीं करता तकवे से बाहर आ गया, जैसे ग्राउंड होता है खेल, ग्राउंड में फैसले चलते हैं, जो हार जाता है कहते राउंड से बाहर हो गया, तो अगर कोई गुनाह में मुब्तला हो गया और तौबा नहीं की तो वो ग्राउंड से बाहर हो जाता है। इसलिए मोमिन जो होता है वो बग़ैर तौबा के रह नहीं सकता, और जब तौबा करता है तो तकवे पर पलट आता है, यानी बाहर हुआ लेकिन फौरन पलट के अंदर आ गया, चित करने की कोशिश की शैतान ने उसको और गिराने की, अभी किश्ती हार जाए गए, एक दिन पलटा खाया और शैतान को उसने चित कर दिया तौबा के जरिए से, और कुश्ती जीत गया। इसलिए कि कुश्ती शैतान से पूरी ज़िंदगी की है और नफ्स से पूरी ज़िंदगी की है, दोनों की कुश्ती चलती रहती है, और इसी तरह से ईमान वाले की कश्ती चलती रहती है, उधर कुश्ती चलती रहती है, इधर कश्ती चलती रहती है, और अगर कुश्ती हार गए तो गए काम से, कश्ती भी डूब जाएगी। इसलिए आदमी को तौबा करते रहना चाहिए, और उसके बाद गुनाह है सगीरा से भी, सगीरा से बचना, बुरे ख्यालात से बचना, बुरे जज्बात से बचना, मुश्तबहात से बचना, मुबाहात से बचना, इसलिए मुबाहात से बचना, ये मुबाह जो चीज़ें होती हैं ये इमरजेंसी डोर की तरह है, इमरजेंसी डोर, जैसे बस में, ट्रेन में, हवाई जहाज़ में एक दरवाज़ा होता है जो बंद रहता है, लिखा रहता है इमरजेंसी दरवाज़ा, इमरजेंसी डोर, लेकिन वो आम तौर पर नहीं खोला जाता। अगर बस में जो दरवाजे हैं जिससे लोग आते जाते हैं, बस ठहर जाए आप उसी से उतरें, उसी से चढ़ें, लेकिन अगर कोई साफ दरवाज़ा खुला हुआ है और वो इमरजेंसी की डोर खोलने लगे तो पिटाई हो जाएगी, ये दिमाग खराब है तुम्हारा, अभी खुला हुआ दरवाज़ा उधर से क्यों नहीं जाते, इमरजेंसी डोर क्यों खोल लो। ऐसी मुबाह भी इस्लाम में जो मुबाहात हैं उनका दर्जा यही है, इमरजेंसी डोर है, इनको उस वक्त खोला जाता है जब उधर का दरवाज़ा बंद हो जाए, और अगर न खोलेंगे तो अंदर ही पड़ सकते हैं, एक्सीडेंट हो जाएगा, तो फिर उसको खोला जाता है। तो ऐसी मुबाह जो है वो अमल के लिए नहीं होता बल्कि इमरजेंसी के लिए होता है, हालात जब ऐसे पेश आ जाएँ, ऐसी तलाक जो है ये इमरजेंसी डोर है, तलाक अगर रोज़ कोई देने लगे तो पिटाई की ज़रूरत है फिर उसकी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होते तो उसकी पिटाई करते, तो ये सब जो है इमरजेंसी डोर है, इनको वक्त पर खोला जाता है। बहरहाल तकवा ये है कि आदमी अपने आप को उससे बचाता रहे, और फिर अल्लाह ताला ने तकवे के अंदर एक रोशनी भी रखी है, और रोशनी क्या है, जब आदमी तकवे के रास्ते में चलता है तो फिर एक तो उसकी लिफ्ट चलती है, दूसरे उस पर पंखा भी लगा होता है, लाइट भी लगी होती है, वो भी जला लेता है ताकि गर्मी भी न लगे और रोशनी भी रहे, कोई परेशानी ना हो। तो ऐसे ही अल्लाह ताला ने तकवे में ये बात रखी है कि जब आदमी तकवे के रास्ते पर पड़ता है तो फिर उसके अंदर अल्लाह ताला एक चमक पैदा कर देता है, फुरकान, यानी जिसको फुरकान के लफ्ज़ से याद किया गया, इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकान, यानी अल्लाह से अगर तुम तकवा अख्तियार करोगे, डरोगे और उसका लिहाज रखोगे तो अल्लाह ताला मा बिहिल इम्तियाज़ तुम्हारे अंदर एक चीज़ पैदा कर देगा, इम्तियाजी शान पैदा कर देगा, यानी लोगों में तुम मुमताज़ मालूम होगे। 25 आदमी जा रहे हैं लेकिन इनके चेहरे से मालूम होगा ये अलग है, ये इम्तियाजी शान पैदा कर देगा, चाल अलग, ढाल अलग, अंदाज गुफ्तगू अलग, मामला का करने का तरीक़ा जुदा,
उनका बात करने का तरीका ही अलग। हमारे जो नेक बंदे होते हैं, हमारे हजरत मौलाना थे, उनकी बात करने का अंदाज़ ही मालूम होता है कुछ और है, इनका कहने का अंदाज ही कुछ और है, औरों का तर्ज गुफ्तगु अंदाज अलग है, उनका अंदाज गुफ्तगु कुछ और है। तो ये कुछ और जो है ये तकवे की शान है। जब आदमी मुत्तकी हो जाता है तो उसके अल्फाज भी अलग अंदाज के होते हैं, उसका देखना भी अलग अंदाज का होता है, उसका चलना भी अलग अंदाज का होता है कि दूर ही से मालूम हो जाता है कोई आ रहा है। उसका चलना खुद बता देता है कि इसकी चाल में कुछ बात है। तो ये अल्लाह ताला एक शान इम्तियाजी पैदा फरमा देता है और लोग उसको देखकर समझते हैं कि इसके अंदर कोई ख़ास बात है, और उसके साथ साथ अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है और उसकी मग़फ़रत का फ़ैसला फरमा देता है, उसकी जो गुनाह है और सैयाद हैं उसको मिटा देता है, कफ़ारा हो जाता है। इस तरह वो आगे बढ़ता चला जाता है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं ऐसे कि देखो, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है, ये दुनिया जो है खाने में अच्छी मीठी और देखने में खुशगवार हरी भरी, तो देखने में भी ज़्यादा में नज़र और चखने में भी मज़ेदार, दोनों बातें दुनिया में पाई जाती हैं। लेकिन देखो, अल्लाह ने तुमको दुनिया में इसलिए भेजा है ताकि तुम देखे कि तुम तर के क्या आते हो। ये कशिश रखी और कहा कि बचो, मिठास रखी और कहा कि बचो, इसलिए कि तुम शुगर के मरीज़ हो। अगर तुमने खा लिया तो मीठा खाओगे, मज़ा तो आएगा लेकिन शुगर बढ़ जाएगी, शुगर बढ़ जाएगी, तो इसलिए बचो। मुनासिब तौर पर ठीक है, यानी उतना खा लो जितना डोज ले लिया है तुमने, यानी जो तुमने इंसुलिन का डोज ले लिया है उतना मीठा खा सकते हो, तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर उसके बगैर तुमने मीठा खा लिया तो जाहिर है कि शुगर तुम्हारी आसमान तक पहुंच जाएगी, आज़ाए रईसा ख़राब हो जाएगी, जिगर ख़राब हो जाएगा, गुर्दा ख़राब हो जाएगा, आँखें जाती रहेंगी, दांत गिर जाएंगे, कमज़ोरी का आलम बढ़ जाएगा। ये आपके खाने पर, जितना आप खाएंगे बेतुके अंदाज से मीठा, आप देख लीजिए जो शुगर के मरीज़ होते हैं उनका क्या हाल होता है। बाद ऐसे होते हैं मीठा खा के बगैर रहते नहीं, तो ऐसी शुगर बढ़ती है कि सब उनकी हालत ख़राब हो जाती है, खोखले हो जाते हैं बिल्कुल। ऐसे ही दुनिया में जो टूट पड़ते हैं लोग और बचते नहीं हैं, उनका हाल भी शुगर के उस मरीज़ की तरह हो जाता है जो मीठा खाता ही रहता है और परहेज़ बिल्कुल नहीं करता और दवा भी नहीं लेता, इसके नतीजे में यानी तौबा नहीं करता, इसके नतीजे में वो बिल्कुल खोखला हो जाता है, बिल्कुल दम नहीं रह जाता उसके अंदर, ख़त्म हो जाता है। इसलिए फरमाया दुनिया जो है ये बहुत देखने की चीज़, अल्लाह ताला ने जानशीनी तुमको दी है दुनिया में, खलीफा बनाया है अल्लाह ताला ने, और खलीफा इसीलिए होता है करते क्या हो, तो यहाँ दुनिया को कैसे बरतते हो, और उसमें दो चीज़ें रखी हैं जिसको कहा फतकुल दुनिया और तकुल निसा, औरतों से बचो और दुनिया से बचो। दो चीज़ें बताई हैं, एक तो बताया कि दुनिया से बचो, यानी दुनिया से बचने का मतलब ये है कि एहतियात करो, बचने का मतलब यही होता है, यानी दुनिया में एहतियात की ज़िंदगी गुजारो, ऐसा ना हो कि दुनिया में मुब्तला होकर तुम्हारे अंदर खोखलापन पैदा हो जाए। और औरतों से बचो, औरतों से बचने का मतलब क्या है, दोनों दुनिया में रहकर दुनिया से बचना है, औरतों के साथ रहकर औरतों से बचना है, दोनों बातें होंगी, यानी हराम से बचकर हलाल कमाओ, ये भी दुनिया से बचना है, यानी हराम से बचकर हलाल कमाओ और फिर दुनिया के जो और झमेले हैं उनसे अपने आप को बचाओ पूरी अगर इसमें तो पूरी बात आ जाएगी, दुनिया की जितनी चीज़ें सारी आ जाएंगी। ऐसे ही औरतों से निकाह करके औरतों के झमेलों से बचो, यानी उनकी बुराइयों से बचो, शादी न करे आदमी गलत काम करता चला जाए बहुत बुरी बात है, तो शादी करके गलत काम से बचो नंबर एक, और अगर शादी भी हो गई तो भी औरतों के कैद को बहुत बड़ा कहा गया है, ऐसा ना हो कि शादी करके ही किसी काम के न रह जाओ, बस रंग रलियों पड़ गए और जो दुनिया न नमाज के रहे न रोज़े के रहे और न हलाल कमाई के रहे, कुछ नहीं रह गया, वो भी गलत है। यानी शादी करो लेकिन ये नहीं कि शादी में
मुबतला होकर हराम में मुबतला हो गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए दो चीज़ें हैं, जितनी भी सवारियाँ हैं उनमें दो चीज़ें बड़ी अहम हैं, एक सही रास्ते पर ले जाती हैं और एक एक्सीडेंट से बचाती हैं। सवारी सीधे ले जाने के लिए हैंडल ज़रूरी है, ब्रेक आपके हाथ में वो हैंडल होना चाहिए। साइकिल साइकिल देख लीजिए आप, मोटरसाइकिल हो या साइकिल हो, दो चीज़ें बड़ी अहम होती हैं। एक तो आपका जो हैंडल पकड़े हुए आप वो सही हो तो आप बिल्कुल सीधे जाएंगे, और दूसरे ब्रेक आपके हाथ में हो उससे एक्सीडेंट नहीं होगा। तो ऐसी दो चीज़ें हर जगह हैं, मोटर में भी हैं, मोटरसाइकिल में भी हैं, साइकिल में भी हैं, और दुनिया में हर जगह मिलेंगी। ऐसी यहाँ भी दो चीज़ें बताई हैं, एक सीधे रास्ते पर ले जाने वाली है, एक एक्सीडेंट से बचाने वाली है। इसलिए कहा इन दो चीज़ों में एहतियात ज़रूरी है। दुनिया, अगर आप दुनिया में मुहतात होंगे तो सीधे चलेंगे आप भटकेंगे नहीं। इसलिए कि हदीस में आता है, हर उम्मत का एक फितना है और मेरी उम्मत का फितना माल है। हर उम्मत का एक फितना है, मेरी उम्मत का फितना माल है। तो माल अगर काबू में आ जाए तो और चीज़ें बहुत आसानी से काबू में आ जाती हैं। जैसे हर जानवर की एक लगाम, एक बहुत ही नकील या लगाम, घोड़े की लगाम आपके हाथ में आ जाए तो पूरा घोड़ा काबू में आ जाएगा, ऊँट की लगाम अगर आपके हाथ में नकील आ जाए तो ऊँट काबू में आ जाएगा, इसी तरह बकरी की रस्सी आ जाए तो बकरी काबू में आ जाएगी। एक चीज़ होती है ऐसी, अगर इस उम्मत की मालियात दुरुस्त हो जाए, माल सही हो जाए, तो और चीज़ें खुद बहुत सही हो जाएंगी, वो सब उसके ताबे हैं। इसलिए माल ठीक नहीं हो पाता, आदमी उसी में मुबतला हो जाता है। अक्सर लोग माल के मारे हुए हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने माल की मोहब्बत भी बहुत दी है और माल की ज़रूरत भी बहुत रखी, दोनों चीज़ें, ज़रूरत भी आखिरी दर्जे में है और मोहब्बत भी आखिरी दर्जे में है, बड़ी कशमकश है। इस कदर इम्तहान रखा है अल्लाह मियां ने कि ज़रूरत इतनी ज़्यादा है कि बग़ैर माल के कोई रह नहीं सकता, लुकमा खाना है, घर में रहना है और चीज़ों का इस्तेमाल करना है, सब ज़रूरियात हैं। और मोहब्बत इतनी ज़्यादा है कि चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए, पैसा ना जाए, चाहे मार लो पीट लो कुछ कर लो लेकिन पैसा रहना चाहिए पास, इतनी मोहब्बत है। कुरान में कहा गया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बहुत मोहब्बत पैसे की उसके अंदर रखी गई है, उसकी घटिया में घुट्टी में मोहब्बत पड़ी है पैसे की। तो फरमाया कि इन दो चीज़ों पर हम काबू कर ले तो जाहिर है कि पूरी दुनिया अपने काबू में आसानी से आ जाएगी, यानी तमाम कैदों से बच जाएगा और चालों से। और बनी इसराइल का पहला फितना जो था वो औरतों का था, इसीलिए रास्ते से हटाने के लिए और पूरी उम्मत को गार में गिराने के लिए यहूदियों ने यही किया है कि दोनों चीज़ें मलियामेट कर दी, माल ख़राब कर दिया सूद में लगा कर और इंसान को ख़राब कर दिया औरत में लगा कर। इस वजह से बिल्कुल अब किसी काम की नस्ल नहीं आ रही है, जो नस्ल आ रही है वो हराम माल खाने की वजह से सीधे रास्ते से हट चुकी है, और औरतों की बेहयाई में, बेहया माहौल में रहने की वजह से वो गार में गिर चुकी है। किसी काम में हो गया कि एक्सीडेंट में मुबतला हो गई, हर शख्स एक्सीडेंट के बाद जो हाल होता है, किसी का कम हड्डी टूटती किसी की ज़्यादा टूटती, जैसा एक्सीडेंट, ये तो एक्सीडेंट पर है। जो जितना ज़्यादा औरतों में मुबतला होगा उतना बड़ा एक्सीडेंट है, सर से लेकर पैर तक एक्सीडेंट हो जाए, सर भी फूट गया टूट गया, पैर भी टूट गया, पेट भी फट गया, पीठ भी जाती रही, हर तरह से बेकार हो गया। तो जितना ज़्यादा जो बेहया होगा उतना ही बड़ा एक्सीडेंट है उसका, और जो जितना हराम माल खाएगा उतना ही रास्ते से हट जाएगा। तो दोनों ऐसा, और रास्ते से हटेगा तो एक्सीडेंट भी होगा, इसलिए हराम माल खाने के बाद न दुआ कबूल होती है और ना और तो कोई चीज़ नमाज कबूल होती है। इसलिए कि आदमी हराम खाने के बाद फिर किसी काम का रह जाता नहीं, नमाज में जी लगता नहीं, तिलावत में जी लगता नहीं, मुनाजात में जी लगता नहीं, रमज़ान में जी लगता नहीं, जी लगे तो कैसे लगे, दोनों चीज़ें जब साथ चलेंगी। इसलिए फरमाया गया तक़वा अगर हासिल करना चाहते हो तो दुनिया से, दुनिया में एहतियात करनी होगी और औरतों के सिलसिले में एहतियात करनी पड़ेगी, ये दो एहतियातें ज़रूरी हैं। आजकल हमारे यहाँ अगर औरतों के सिलसिले में एहतियात करते हैं तो फिर अंदरून खाना जो ख़वातीन हैं उनके फितने मुबतला हो जाते हैं, उनकी मोहब्बत में इतने आगे बढ़ जाते हैं कि ना हलाल देखते हैं ना हराम देखते हैं। उनको भी उन्हीं की हैसियत रखना चाहिए कि अपने औरतों को
قابو میں رکھے, یہ نہیں کہ خود اس کے زیر نگرانی آ جائے, جو وہ چاہیں وہ کرے, یعنی جو دین چاہے وہ کروائے, تھوڑا اس میں محنت کرنی پڑتی ہے اور حق ادا کر دے. یعنی جیسے نفس کو قابو میں یا گھوڑے کو قابو میں کرنے کے لیے پہلے چارہ بھی دیا جاتا ہے, پھر لگام بھی کسی جاتی ہے, دونوں کام کرنے پڑتے ہیں تب گھوڑا قابو میں آتا ہے. سامان جانوروں کا مسئلہ یہ ہے, کھلائیے پلائیے بھی, پھر رسی اس کے گردن میں باندھ دیجیے, اور اگر آپ نے بغیر کھلائے پلائے رسی باندھنے چاہیے تو نہیں ہو پائے گا. ہوتا یہی ہے, یا تو لوگ یہ کرتے ہیں کہ بالکل اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, ٹوٹ جاتی ہے, بھاگ جاتی ہے, یا پھر ایسا اس کے تابع ہو جاتے ہیں کہ خود بیوی ہو جاتے ہیں, وہ شوہر ہو جاتی ہے, تو یہ بھی غلط ہے. دونوں باتیں غلط ہیں. یعنی اس کو جو کھلانا ہے, جو اس کا حق ہے وہ بھی ادا کیجیے, اور اس کے بعد پھر اس کو دین کے تابع کیجیے, اپنے تابع نہ کیجیے, دین کے تابع کیجیے, تو پھر وہ صحیح چلے گی, اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر غلط ہے. اور اس کے بعد حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جہاں کہیں بھی رہو اللہ کا لحاظ رکھو, اور برے بات کے بعد اچھا کام کرو تو اچھا کام بری چیز کو مٹا دے گا. اب دیکھیے اس وقت یہ بات کہی جا رہی ہے. آج کل تو اب یہ تحقیق سامنے آ گئی ہے کہ ہاتھ کا پرنٹ اور اس کا پرنٹ بھی لیا جاتا ہے, سب کچھ. آپ ہاتھ یہاں رکھیں تو نشان آ گیا, یہاں پر سارے نشانات آ گئے. اس سے آج کل چوروں کو پکڑتے ہیں. ابھی تو وہاں ایک بہت بڑی چوری ہوئی چین میں, ایک وہاں جاننے والے ہیں, بہت بڑے تاجر ہیں, ان کے ایک سال 35 لاکھ روپے چورائے چینی, اور تو وہاں کے چین کے لوگوں نے ان کو پکڑا ایسے کہا کہ 3 مہینے پہلے آپ کے یہاں کوئی ایسا آدمی آیا ہے جس نے آپ کے تالے میں وہ چابی لگائی ہے جو 3 مہینے جو ایک سال پہلے لگی تھی, اس کے بعد ابھی 3 مہینے پہلے وہ لگی ہے, اس سے وہ تالا کھولا گیا ہے. تو معلوم کیجیے 3 مہینے پہلے کون آیا, 3 مہینے پہلے جو چابی لگی تھی وہ ابھی لگی ہے. تو انہوں نے کہا ایک صاحب ملازم تھے, چھوڑ کے چلے گئے ہیں, جو ابھی آئے ہیں, کہا بس آپ ان کو پکڑیے. جب ان کو پکڑا تو معلوم انہوں نے نہیں چھوڑی تھی, اور وہاں 40,000 پر یا 45 پر پھانسی ہے, اور اگر اس سے کم ہے تو عمر قید ہے. اب وہ اچھے خاصے آدمی عمر قید کاٹ رہے ہیں. یہ ہے چوری, آدمی کہاں پر موت, یہی ہے مال کی محبت. اچھے خاصے کماتے تھے, لاکھوں کی آمدنی تھی, لیکن کروڑ پتی بننے کی خاطر اتنا بڑا کام کیا, پوری زندگی جیل میں پڑے ہوئے. تو یہ ہوتا ہے, آدمی غلط کام کرتا ہے تو آپ دیکھیے پرنٹ سے کیا ہوتا ہے, پکڑ لیا جاتا ہے کہ نہیں پہنچ جائے. تو اللہ میاں کہتے ہیں جب کسی جگہ پر غلط کام کرو تو بالکل اسی جگہ پر اچھا کام کرو, تو وہ جو برا کام ہے اس کو اچھا کام مٹا دے. تو اس لیے یہاں پر آپ نے غلط کام کیا ہے تو یہیں پر اچھا کام کیجیے, یا جیسا آپ نے غلط کام کیا ہے ویسا اچھا کام کرو. جیسے ایک کیسٹ ہے, جو گانے کا کیسٹ ہے, سی ڈی ہے جس گانے بھرے ہوئے ہیں, گندی باتیں بھری ہوئی ہیں, تو آپ اگر دوسری سی ڈی تیار کر رہے ہیں تلاوت کی یا نعتوں کی, اچھی نعتوں کی, اچھے حمد کی, تو پھر اس سے تھوڑی کام چلے گا, یہ سی ڈی تو رہے گی. اسی سی ڈی پر آپ دوسرا بھر لیجئے تو پہلا ختم ہو جائے گا, دوسرا آ جائے گا. یہ تھوڑی ہوگا کہ وہ سی ڈی دوسری, یہ دوسری, وہی باقی رہے. ویسے ہی کرنا ہوگا. اسی طرح گناہ میں بھی, جو گناہ آپ نے کیا ہے, مثلا آپ نے ایک شخص کو بدنام کیا, اس کے خلاف آپ نے کچھ لکھا, اور اس کے بعد بعد میں معلوم ہوا کہ میں نے غلط کام کیا, اب آپ مسجد میں توبہ کرنے بیٹھ کے, تو یہ توبہ تھوڑی قبول ہو جائے گی. جس بدنام کیا ہے ویسے آپ اس کے خلاف لکھیے کہ میں نے جو کچھ لکھا تھا غلط لکھا تھا, اور ویسے جیسے اس کے خلاف لکھا تھا اس کی حمایت میں لکھیے, اب جا کے وہ چیز مٹے گی. ویسے ہی کرنا پڑے گا. تو جیسے گناہ ہے, مثلا آپ نے اپنی والدہ کے ساتھ, اپنے والد کے ساتھ نافرمانی کی, اور رشتے ناطے توڑے آپ نے, اور صدقہ کر رہے ہیں کہ صدقے سے اللہ میاں خوش ہو جاتے ہیں. ارے جا کر اپنی والدہ سے معافی مانگیے, اور ان سے آپ قبول کروائیے کہ میں نے معاف کر دیا, تب جا کے وہ گناہ مٹے گا. تو جیسا گناہ کیا ہے ویسے ہی اچھائی کیجیے تاکہ اس کو مٹھا دے پورا. اس پر آپ دیکھیے تو آپ کوئی بات معلوم ہوگی, اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیے.
اور سب سے اور بڑی اہم حدیث یہ ہے، حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہوئے سنا کہ حلال بھی بالکل واضح ہے، حرام بھی واضح ہے، اور اس کے درمیان بہت سے مشتبہ معاملات ہیں، اور آج تک کی تجارتیں تو اکثر مشتبہ ہیں۔ اس وقت جو نئی نئی اسکیمیں آ رہی ہیں، اور اگر یوں کہا جائے بیوقوف بنانے کے لیے نئی نئی اسکیمیں آ رہی ہیں، سب مشتبہات میں ہیں، اور اکثر لوگ حدیث میں آتا ہے اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے، لا علم ہے کثیر من الناس، زیادہ تر لوگ ان کو جانتے نہیں، سمجھتے نہیں کہ ہے کیا معاملہ۔ تو اصل بات یہ ہے، جو شبہات سے بچے گا، جو شبہ کی چیزوں سے بچے گا، شبہ کے معاملات سے بچے گا، شبہ کی جگہوں سے بچے گا، تو اپنے دین کو اور اپنی آبرو کو بچا لے جائے گا۔ اپنے دین کیوں اور اپنی آبرو کو بچا لے جائے گا۔ اور اس میں آپ نے یہاں تک فرمایا کہ آپ یہ اندازہ لگائیے کہ ایک مرتبہ آپ اپنی زوجہ مطہرہ ام المومنین سے باتیں فرما رہے تھے، جھٹ پٹے کا وقت تھا، شام کا وقت تھا، ایک دو صحابی گزرے تو آپ نے کہے ادھر آؤ، دیکھو میں اپنی بیوی سے بات کر رہا ہوں۔ حضرات صحابہ نے کہا حضرت آپ کے بارے میں کہیں میرا خیال ہو سکتا ہے کہ آپ کسی اور عورت سے بات کر رہے ہیں؟ ان اللہ میں اس طرح کی بات سوچ سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، شیطان انسان کے رگ و پے میں دوڑتا ہے، خون کے ساتھ دوڑتا رہتا ہے، سجھاتا ہے، شک میں مبتلا کرتا ہے، بدگمانی میں مبتلا کرتا ہے۔ تو شبہ کی چیز ایسا آدمی کو نہیں کرنی چاہیے ایسی جس سے لوگوں کو شبہ ہو۔ جس طرح شبہ کرنے سے منع کیا گیا ہے کہ تم شبہ نہ کرو، ویسے آپ کو منع کیا گیا ہے کہ آپ ایسا کام نہ کریں کہ لوگ شبہ کریں، دونوں کو منع کیا گیا ہے۔ یعنی دونوں اعتبار سے کہ اگر ہم بچنے والے ہیں تو آپ بھی بچنے والے ہوں کہ شبہ کی چیزوں سے بچیں۔ تو آدمی کہتا ہے غلط ساتھیوں کے ساتھ رہتے ہیں، آج کل بہت آسانی سے کہہ دیتے ہیں نا کہ کوئی بدنام زمانہ کوئی آدمی ہے اس کے ساتھ رہ رہے ہیں، اٹھ بیٹھ رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، معاملات کر رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ رہتے ہیں۔ ارے میں ایسا نہیں ہوں، میں رہتا ضرور ان کے ساتھ ہوں، لیکن میں ایسا کرتا نہیں۔ یہ کون سی بات ہوئی آپ کی؟ آپ جب ایسے آدمی کے ساتھ رہیں گے تو آپ کے ساتھ تو وہ چیزیں لگنی نہیں۔ ہمارے وہاں رابع صاحب بدل علی نے ایک صاحب آئے تھے ان کے پاس، میرے سامنے کے وہاں پہ ایک صاحب آئے جو مشہور تھے اپنے دینداری میں اور اپنے حسن تقریر میں وغیرہ وغیرہ۔ ان سے ایک بدنام زمانہ آدمی نے ان کو بلایا تھا کہ آئیے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ تو حضرت مولانا کے رائے نے یہ تھی کہ ان کے پاس نہ جاؤں، اس لیے وہ بدلنے والے ہیں نہیں، وہ آدمی ٹھیک نہیں ہے، ان کا معاملہ بھی اچھا نہیں، کاروبار بھی اچھا نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا نہیں میں جاؤں گا، ہو سکتا ہے وہ ٹھیک ہو جائیں۔ تو مولانا نے اس پہ کیا بات کہی؟ انہوں نے کہا تمہاری نیک نامی ان کو ملے گی اور ان کی بدنامی تم کو ملے گی، جب تم ان سے ملو گے تو تمہاری نیک نامی کا فائدہ ان کو ملے گا اور ان کی بدنامی تمہارے حصے میں آئے گی۔ تو شبہ کی جگہ پہ جانا ہی نہیں چاہیے، سوائے کوئی غیر معمولی بات پیش آ جائے، وہ غیر معمولی بات الگ ہے، کبھی وہ بھی عرض کی جائے گی کہ عزت مال جان ہے اللہ کی۔ تو جب اللہ کے راستے میں ایسا مسئلہ پیش آ جائے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں، جان جائے، مال جائے، عزت جائے، جائے سو مار جائے، لیکن اللہ کے لیے جائے، ہمارے لیے نہ جائے، بس یہی فرق ہے۔ اللہ کے لیے اگر جا رہی عزت، کوئی ایسا مسئلہ پیش آ گیا جیسے حضرت مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ان عورتوں کے گھروں میں جا کے تبلیغ کر دی جو بدنام زمانہ تھی اور پیشہ کرتی تھی، مولانا نے کہا میں جا کے ان کو سمجھاؤں گا، تو لوگوں نے کہا حضرت بدنام ہو جائیں گے، ان کے محلے میں جائیں گے۔ کہا بدنام اسماعیل تو اس دن کا منتظر ہے جس دن کے چہرے پر کالی پوتی جائے گی اور دہلی کے گلی کوچوں میں اس کو گدھے میں بیٹھا گھمایا جائے گا، اور میں خدا بند قدوس کی بارگاہ میں پیش کر سکوں گا کہ خداوند یہ میں نے جو ذلت اٹھائی ہے یہ تیرے لیے اٹھائی ہے، بے عزتی تیرے لیے ہے۔ تو ظاہر ہے جب یہ مقام آ جائے تو آدمی پھر عزت کیا اور جمال کیا اور جان کیا اور کوئی چیز خاندان کیا، کوئی چیز کچھ نہیں ہے۔ جب دین کے خاطر ہو، اللہ کے لیے ہو، تو پھر یہ چیزیں نہیں رہ جاتی، لیکن جب اللہ کے خاطر نہ ہو، صرف اپنی ذات کے لیے ہو، تو پھر احتیاط۔ بہرحال میں فرمایا گیا جو شبہات سے بچے گا تو اپنے دین کو، عزت کو بچا لے گا، اور جو شبہات میں پڑے گا وہ حرام میں جا پڑے گا۔ جس طرح ایک بادشاہ کی چراگاہ ہوتی ہے جس میں بادشاہ کے لیے مخصوص ہوتی ہے، اس کا باڑا ہوتا ہے اور اعلان کر دیا جاتا ہے کہ یہاں کوئی اپنے جانور لے کر نہ آئے، تو اب اگر کوئی اس کے کنارے کنارے جا کے چرائے گا تو جانور اس میں منہ ماری لے گا،
تو فرمایا کہ اللہ کا جو حما ہے جس سے بچنے کے لیے اللہ نے حکم دیا ہے اس کے حرام کردہ چیزیں, یعنی جو چیزیں اللہ نے حرام کر دی ہیں اس میں کوئی داخل نہ ہو, لیکن جو حرام حرام کے قریب جائے گا وہ حرام میں جم رہے گا. اس لیے جو مباح میں جاتا ہے وہ مکروہ میں جاتا ہے, جو مکروہ میں جاتا ہے وہ حرام میں جاتا ہے. اس لیے آدمی کو دور رہنا چاہیے, جس قدر دور رہ سکے اتنا بہتر ہے. قریب جانے کے بعد آدمی مبتلا ہو ہی جائے گا, اس لیے ایسی جگہوں سے, ایسے لوگوں سے, ایسے مراکز سے اور ایسے کاموں سے اللہ کو آدمی کو بچنا چاہیے, جو آدمی کو بلغ آدمی اور صاف کمالات قلبیہ اپنے اندر پیدا کرتا ہے, جو اس کے اندر ترقی پیدا کرتے ہیں, اس کو ابھارتے ہیں, اس صاف کرتے ہیں, مجلہ اور ملکہ کرتے ہیں, تو پھر دل ہوتا ہے اس کا پھر وہ متقی انسان بن جاتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو ظاہر ہے وہ گرتا چلا جائے گا. دل اصل ہے, اسے دل کی حفاظت کرنا, حریم دل کے ہر وقت اپنے پاس با رہنا, کوئی غیر نہ آ جائے, کسی کوئی اس پر میل نہ چڑھ جائے, میل سے بھی بچانا, غیر کی محبت سے بھی اس کو بچانا, اور جو اس کے اندر حسد و کینہ اور جو برے اوصاف ہیں اس سے بھی اس کو بچانا, اور جو اچھے اوصاف و کمالات ہیں اس کے اندر پیدا کرنا. یہ جب باتیں پیدا ہوں گی تو دل ہو جائے گا. اور دل جو سمجھ لیجئے یہ کباب کی کچی ٹکیا ہے, کباب کی کچی ٹکیا ہے. اور جب آپ کہیں گوشت خریدنے جائیں تو وہاں کتے ٹہلتے رہتے ہیں, کچے دکان پہ, کچے گوشت کی دکان پر کتے ٹہلتے ہیں. اس لیے کچھ مل جائے تھوڑا سا گوشت کا ٹکڑا, لیکن جہاں کباب چلے جاتے ہیں وہاں انسان ٹہلتے ہیں کہ مجھے کباب مل جائے. لیکن کباب کب بنتا ہے؟ جب سیکا جاتا ہے. ایسے دل جب سیکا جاتا ہے, یعنی دل نہ محرم کو دیکھنے کو چاہ رہا ہے, نہیں دیکھا, اب یہ ٹکیا تلی گئی کباب کی, اس میں جو ہے اب کچا پن دور ہو رہا ہے, پختگی پیدا ہو رہی, حسد پیدا ہو رہا ہے, لیکن حسد پہ عمل نہیں کر رہا ہے آدمی اور اس کو دور کر رہا ہے. اب پھر تیل ڈالا جا رہا ہے گرم گرم اور اس کو تلا جا رہا ہے. جب کباب تلا جاتا ہے تو دور تک خوشبو پہنچتی ہے. اسی لیے جب دل بن جاتا ہے تو لوگ اس کی طرف کھینچ کر آتے ہیں. کباب کی دکان پر بھیڑ لگ جاتی ہے اور کچے گوشت کی دکان پر کتے جاتے ہیں. یا خریدنے والا بس خرید کے لفافہ میں لے کے بھاگ جاتا ہے, کھڑا نہیں ہوتا, اس کے بدبو آتی. اسی لیے جن لوگوں کا دل نہیں بن پاتا ان کا ایسی دکان کچے گوشت کی دکان کی طرح دل ہے, اور جن کا دل بن جاتا ہے وہ پکے کباب کی دکان ہے, جس میں لوگ آتے ہیں خریدنے کے لیے, وہ کھاتے ہیں, مست ہوتے ہیں, ماشاء اللہ کس طرح عمدہ کباب ہے, اس کی خوشبو بھی دور تک پھیلتی ہے اور لوگ اس کے چاروں طرف جمع ہو جاتے ہیں. لیکن بات وہی ہے, جب دل جلتا ہے اور دھلتا ہے اور کباب ہوتا ہے تب بنتا ہے دل. اور اگر یہ بات نہیں ہوئی تو پھر ظاہر ہے جو جی چاہا کر لیا تو پھر کچا ہی رہے گا ہمیشہ. جب دل کے خلاف کرنا ہوتا ہے تب دل بنتا ہے, اور جب ظاہر دل بن جاتا ہے تو سارے کام ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی کے راستے پر چلائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.